क्या आपने कभी सोचा है एक छींक इतनी जोरदार क्यों निकलती है? असल में छींक आपके शरीर की सेफ्टी मैकेनिज्म है। जब धूल या जर्म्स आपकी नाक में जाते हैं तो आपका दिमाग डायफ्राम और चेस्ट मसल्स को सिग्नल देता है। ये मसल्स अचानक कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और हवा को 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर फेंकते हैं। यानी एक छींक छोटे एक्सप्लोजन की तरह काम करती है। तो अगली बार जब आप छींकें, समझ लीजिए ये आपके शरीर का फिजिक्स पावर्ड डिफेंस सिस्टम है। ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इन फिजिक्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।